हेलो दोस्तों, ये है धुबरी और फुलबारी का जो ब्रिज, इसका काम अभी चल रहा है। अभी पूरा नहीं हुआ है, तो इसका कुछ आप लोगों को दिखा रहा हूँ। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलें। सो थैंक यू। आई होप अच्छा लगा आप लोग को।